ऑरेंज लाइन ट्रेन मंसूबा जीपीओ सेंट्रल स्टेशन की तामीर का काम जारी है। पाइलिंग का काम 75% से जायद मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि मार्च तक स्लेबिंग का काम भी मुकम्मल करके स्टेशन की खुदाई समेत जीपीओ पर सड़क की बहाली का काम भी शुरू कर दिया जाएगा। इसी हवाले से मज़ीद जानेंगे सलमान तारिक से। सलमान, बताइएगा। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं जीपीओ चौक पर, जहां पर तामीर की जा रही है ऑरेंज लाइन मंसूबे के सबसे बड़े और मरकजी स्टेशन सेंट्रल स्टेशन की। इस स्टेशन की तामीर के लिए जो पाइलिंग का काम है वो तेज़ी से दिन रात 24 घंटे यहां पर किया जा रहा है। और अब तक अगर बताया जाए कि इसकी पाइलिंग कितनी हो गई है तो 749 पाइलिंग्स में से पौने 600 से ज़ायद इसकी पाइलिंग मुकम्मल कर ली गई है। और इतला ये है कि जी फरवरी में इसकी पाइलिंग मुकम्मल करने के साथ साथ इसकी स्लैबिंग का काम शुरू कर दिया जाएगा। स्लैबिंग वो अमल है जिसके बाद स्लैबिंग मुकम्मल होने के बाद नीचे अंडरग्राउंड इस स्टेशन के लिए जो है खुदाई का काम शुरू कर दिया जाएगा। स्लैबिंग का काम फरवरी में शुरू किया जाएगा और मार्च में मुकम्मल करते हुए खुदाई का काम भी शुरू कर दिया जाएगा। और स्लैबिंग मुकम्मल होने के फ़ौरन बाद यहाँ जीपीओ चौक पर सड़कों की बहाली कर दी जाएगी, जो कि यहाँ पर सड़कों की बहाली मुनक़ता की हुई है। ट्रैफिक की यहाँ से रवानगी मुनक़ता की हुई है। ये सड़कें यहाँ पर ब्लॉक की हुई हैं तामीर की वजह से। स्लैबिंग का काम मुकम्मल करने के बाद यहाँ से ऊपर सड़कों की बहाली कर दी जाएगी और नीचे फिर सेंट्रल स्टेशन की तामीर का काम जारी रहेगा। ओवरऑल इस मनसूबे की तामीर के हवाले से परसेंटेज अगर बताई जाए कि कितना मुकम्मल कर लिया गया है, पूरा मनसूबा ऑरेंज लाइन मनसूबा जो है 84% से ज़ायद मुकम्मल कर लिया गया है। ये हिस्सा है पैकेज 1 के अंडर आता है। पैकेज 1 जो है वो 89.5% तक मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि जितने भी बकिया मिसिंग लिंक्स थे जो एलिवेटेड एरियाज है, लक्ष्मी, शालामार, बुद्धू का आवा, गुलाबी बाग, इन मुकामात पर जो पाइलिंग का काम है वो मुकम्मल कर लिया गया है मिसिंग लिंक्स को मुकम्मल करने के सिलसिले में। और कई मुकामात पर पाइलिंग के साथ साथ पियर्स, जो कि पुल हैं, आम फहम ज़ुबान में अगर बात की जाए वो पुल पियर्स जिनको हम सुतून बोलते हैं, वो भी मुकम्मल कर लिए गए हैं। आइंदा चंद महीनों के अंदर अंदर इस स्टेशन की तामीर के साथ साथ इस मंसूबे के मिसिंग लिंक्स को मुकम्मल करने के साथ साथ सिविल वर्क भी मुकम्मल किया जाना है। और अगर बात की जाए कि काम किस रफ्तार से हो रहा है तो इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वर्क जो कि चीनी कंपनी सी नोरिनको की जानिब से जारी है वो भी तेज़ी से साथ साथ ही जारी है, जबकि सिविल वर्क भी साथ साथ ही तेज़ी से जारी है। और जितने भी पैकेज 2 में भी जो सड़कों की बहाली का काम है वो भी शुक्रिया आपका सलमान। इसकी स्लैबिंग का काम शुरू कर दिया जाएगा। स्लैबिंग वो अमल है जिसके बाद स्लैबिंग मुकम्मल होने के बाद नीचे अंडरग्राउंड इस स्टेशन के लिए जो है खुदाई का काम शुरू कर दिया जाएगा। स्लैबिंग का काम फरवरी में शुरू किया जाएगा और मार्च में मुकम्मल करते हुए खुदाई का काम भी शुरू कर दिया जाएगा। और स्लैबिंग मुकम्मल होने के फ़ौरन बाद यहाँ जीपीओ चौक पर सड़कों की बहाली कर दी जाएगी, जो कि यहाँ पर तामीर की जा रही है ऑरेंज लाइन मंसूबे के सबसे बड़े और मरकजी स्टेशन सेंट्रल स्टेशन की। इस स्टेशन की तामीर के लिए जो पाइलिंग का काम है वो तेज़ी से दिन रात 24 घंटे यहाँ पर किया जा रहा है। और अब तक अगर बताया जाए कि इसकी पाइलिंग कितनी हो गई है तो 749 पाइलिंग्स में से पौने 600 से ज़ायद इसकी पाइलिंग मुकम्मल कर ली गई है। और इतला ये है कि जी फरवरी में इसकी पाइलिंग मुकम्मल करने के साथ साथ 50% से ज़ायद मुकम्मल कर लिया गया है। ये हिस्सा है पैकेज 1 के अंडर आता है। पैकेज 1 जो है वो 89.5% तक मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि जितने भी बकिया मिसिंग लिंक्स थे जो एलिवेटेड एरियाज है, लक्ष्मी, शालामार, बुद्धू का आवा, गुलाबी बाग, इन मुकामात पर जो पाइलिंग का काम है वो मुकम्मल कर लिया गया है मिसिंग लिंक्स को मुकम्मल करने के सिलसिले में। और कई ऑरेंज लाइन ट्रेन मंसूबा जीपीओ सेंट्रल स्टेशन की तामीर का काम जारी है। पाइलिंग का काम 75% से जायद मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि मार्च तक स्लेबिंग का काम भी मुकम्मल करके स्टेशन की खुदाई समेत जीपीओ पर सड़क की बहाली का काम भी शुरू कर दिया जाएगा। इसी हवाले से मज़ीद जानेंगे सलमान तारिक से। सलमान, बताइएगा। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं जीपीओ चौक पर, जहां पर सड़कों की बहाली मुनक़ता की हुई है। ट्रैफिक की यहाँ से रवानगी मुनक़ता की हुई है। ये सड़कें यहाँ पर ब्लॉक की हुई हैं तामीर की वजह से। स्लैबिंग का काम मुकम्मल करने के बाद यहाँ से ऊपर सड़कों की बहाली कर दी जाएगी और नीचे फिर सेंट्रल स्टेशन की तामीर का काम जारी रहेगा। ओवरऑल इस मनसूबे की तामीर के हवाले से परसेंटेज अगर बताई जाए कि कितना मुकम्मल कर लिया गया है, पूरा मनसूबा ऑरेंज लाइन मनसूबा जो है 84